बोल आपके कैप्टन ने 3 विकेट ली। तेरा तो सिखा लिख नहीं पता ठीक बोल। आपके कैप्टन ने 3 विकेट लिए हैं। क्या है कैच है केस होता है। एक बोल्ड 2 वाली। मौसम देख वो कड़ा हमारा कैप्टन कड़ा है भाई पूरा। आपका क्या कहना विकेट क्या लोगे इसके हाथ चढ़ा देखती हूँ जी मेरी वैसे मेरा प्रोफेशनल गेम बॉडी बिल्डिंग, अभी मैं कटिंग पे चल रहा हूँ। हाँ बस दूसरी तीसरी बॉल आउट हो जाता है प्रोफेशन हो गया।